हेलो एवरीवन, तो ये है जेनी एंड अभी मैं अपने टर्टल को लाया था धूप में। क्या जेनी है ना, तो टर्टल को लाया था धूप में, ठंडक हो रही तो थोड़ा सा उसको धूप दिखाना पड़ता है। अगर आपके पास भी टर्टल है तो आप प्लीज़ को धूप दिखाइए, थोड़ा सा दिखा दीजिए 15-20 मिनट। जेनी क्या कर रहे हो? यहाँ से डाउन। गुड गर्ल। तो ना अभी वो धूप हल्का सेक लेगा और थोड़ा सा लेट हो गया। ऐसे मैं इसको पर डे धूप दिखाता हूँ। क्या जेनी, ये क्या है? जेनी बचपन से इसके साथ रही है, जो है कोई भी इसको कुछ भी नहीं करती। जेनी क्या जेनी? नो, आई नो, कम जेनी, कम जेनी, कम आजा। नो। टर्टल का टैंक है वो काफ़ी ज़्यादा गंदा हो चुका है एंड इसको साफ़ करते हैं। यूजुअली बहुत ही ज़्यादा गंदा नहीं होता है, बट कुछ दिन से थोड़ा कॉलेज जाना पड़ता है तो थोड़ा गंदा हो जाता है।